So hey guys, welcome back to our channel and you're watching the Firefly Kid. So I hope आप लोग vlogs enjoy कर रहे होंगे। तो आज मैं रिव्यू देने वाला हूँ अपनी Firefly Dominate 250 का, कि इसकी टॉप एंड कितनी जाती है क्या नहीं जाती है, ये आपको मैं आज दिखाने वाला हूँ। पर गियर कितना जाती है वो भी, और थोड़ी इधर उधर से स्पेसिफिकेशंस जो भी है सब आपको यहाँ पर स्क्रीन में डिस्प्ले हो रहा होगा। तो यहाँ पर थोड़ा पॉज करके आपको देखना पड़ेगा। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, आज का व्लॉग शुरू करते हैं यहीं से। तो लेट्स गो। अब मेरे को जल्दी घर भी जाना है, दुकान खुला हुआ है। तो चलो गाइस, यहाँ से 0 से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट गियर 53, सेकंड गियर 75, थर्ड गियर 97, फोर्थ गियर लगा दिया है मैंने। आई गेस मैंने देखा, एक बार देखते हैं। हाँ 123, और ये फिफ्थ गियर मैंने लगाया है। फिफ्थ गियर, तो फिफ्थ गियर अभी तक 147 तक गई है। एक लॉन्ग स्ट्रेच मिलने दो, फिर मैं और भगाता हूँ। चलिए देखते हैं। अभी और विंड ट्रैक की वजह से जा नहीं रही है, तो ठीक है। अभी तक वीडियो में मैंने 157 तक ही उठा पाया हूँ, और जिस दिन उठाया था 163, उस दिन वाला तो तब GoPro था नहीं अनफॉर्चुनेटली, तब भी सर्विस सेंटर ही जा रहा था।
तब विंड ड्रैग ऑपोजिट में नहीं आके मेरे फेवर में थी, इसलिए और अच्छा मिल गया था मेरे को। चलिए कोई बात नहीं, फिर नेक्स्ट टाइम फिर से ट्राई करूँगा एक दिन। और आप में से भी कोई अगर डोमिनर ओन कर रहे हो तो आपका टॉप स्पीड क्या है, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना मेरे को। तो चलो तब तक के लिए टाटा बाय बाय गाइस। राइड सेफ, राइड हार्ड। चलिए बाय बाय। और अगर आप लोग को किसी को भी अपनी बाइक रिव्यू करवानी है मेरे चैनल पे, तो मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो आप लोग। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है आपका द फायरफ्लाई किड 1919, ओके 19। तो उसमें आप टेक्स्ट मेरे को कर सकते हो अगर आपको अपनी बाइक का मतलब पोटेंशियल क्या है, कितनी भागती है नहीं भागती। अगर आप अभी तक नहीं उठा पाए हो कभी, तो आपको जानना है, तो आप ज़रूर से मेरे को कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय।